मुझे डर लग रहा है। ओ नहीं, ओ नहीं। ठीक है, जिमी यहाँ से हिट हुआ था, मैं ये वाला चुनूंगा। तुम हिट होने वाले हो, कितने के बेट लगाते कुछ हो? अच्छा ही हो गया। ओह माय गॉड! क्या ये नाचो चीज है? कोई मेरी जगह आना चाहेगा? मैं यहीं खड़ा रहूंगा। हाँ, मुझे लगता है कि इस बार डेरियस के ऊपर आएगा। मेरे ख्याल से मैच पर पक्का आएगा। डेरियस के ऊपर ही ओह आएगा। गॉश। सब्सक्राइब अगर आपको लगता है मैच हारेगा, लाइक अगर आपको लगता है चैंडलर हारेगा। नो नो नो। ये अब तक का सबसे खराब था। चैंडलर जीत गया।